फ्रेंड्स, तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि हम लोग छींकते कैसे हैं। तो जब हम लोग सांस लेते हैं ऑक्सीजन रिच एयर, तब वो हमारे नोज़ से होके हमारे नॉस्ट्रल्स तक जाता है। लेकिन जब उस ऑक्सीजन रिच एयर में कुछ डस्ट पार्टिकल्स चले जाते हैं तो इनर लिविंग ऑफ द नॉस्ट्रल्स को इरिटेट करते हैं, मतलब उसे परेशान करते हैं। तब हमारा लंग्स हवा फेंकता है जिससे हम लोग स्नीज़ करते हैं यानी छींकते हैं।